कुदरत का ये प्रलयकारी रूप और नेपाल से आ रही ये दिल दहलाने वाली तस्वीरें सिर्फ एक आपदा नहीं बल्कि एक गहरा जख्म है। अनगिनत परिवारों ने अपने आसियाने और अपनों को खो दिया है। इस तबाही के पीछे अनियंत्रित जलवायु परिवर्तन और कमजोर बुनियादी ढांचा वजह बने, जिसने इस संकट को और भयानक बना दिया। मुश्किल की इस घड़ी में भारत समेत पूरी मानवता नेपाल के साथ खड़ी है। अपनों का बिछड़ना दर्द देता है, पर उम्मीद ही इस अंधेरे में एकमात्र रोशनी की किरण है।